मेरे अज़ीज़ साथियों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज जो कश्मीर में बर्फ़बारी हो रही है, ये तो कश्मीर के लिए सबसे बेहतरीन है। दूसरी आपको मैं एक मैसेज देना चाहता था कि अल्लाह ताला ने बहुत से ऐसे जानवर पैदा किए हैं इस धरती पे जो आज इस मौसम में अपनी रिज़्क़ की तलाश में निकलते हैं, मगर बर्फ़बारी की वजह से इनको रिज़्क़ नसीब नहीं होता है। खासकर नौजवान, खासकर कश्मीर के लोग हर घर में अपनी छत पे इन जानवरों का इंतज़ाम करें। थोड़ा बहुत राशन, चावल, मक्की के दाने जो भी है घर में अवेलेबल, वो अपने घरों के छतों के ऊपर डालें, जिससे ये मखलूक भी इस बर्फ़बारी में ज़िंदा रहे। देखो, ये कोई ऐसा मामला नहीं है, मेरे ख्याल में किसी के घर में कमी नहीं हो जाएगी और अल्लाह ताला आखिरत में भी इसका अजर दे देगा और दुनिया में भी अजर दे देगा। मैं आपसे बिल्कुल अपनी तरफ से ये अपील करता हूँ कि मेहरबानी करके इन जानवरों का इस टाइम पे, इस बर्फ़बारी में ख्याल रखें।